everyone. Welcome to my YouTube channel, Cracks Are Turning Problems into Solutions. This is me, Priyasha Das, and today in this video, we'll be taking the type 10 of the decision-making type questions. This is also going to be a ZAT PYQ only because that's the best and the, you know, the only method of learning how to get the decision-making questions accurate. Because exam mein hume apne perspective, apne judgments ke baare mein sochne ki jaga, ye samajhna hai while learning ki exam paper setter ne kya soch kar is answer ko correct samjha hai. So that is what we will be discussing via the PYQs in this video. I have made such 9 more videos on different categories of decision-making sets. This one is the 10th category where we will be discussing the challenges coming while shifting a business from one place to another. तो ये पूरा सेट जो है इसमें 3 क्वेश्चंस होंगे एंड दिस विल बी रिवॉल्विंग अराउंड द चैलेंजेस दैट पर्सन इज फेसिंग व्हाइल ही इज शिफ्टिंग हिज बिजनेस. यू वुड बी हेल्पिंग दैट पर्सन टू टेक अ डिसीजन एंड वी वुड बी एक्चुअली डिस्कसिंग हियर दैट व्हाई डिड द क्वेश्चन पेपर सेटर कंसीडर्ड ऑप्शन ए एज द करेक्ट आंसर एंड द रेस्ट 4 ऑप्शंस वर रॉन्ग. We will discuss all the 5 conditions, why are the 4 of them wrong and why is one considered to be correct. So let's get started with the first question. So here's the comprehension and here's the question attached with it. You can also pause this video and read the question and try to answer it on your own or refer to the PDF which is already shared in the Telegram group. Otherwise, you can also refer to the description box where you will find the PDF link. I have made it simple for you people, you just need to learn right now, okay? So starting off with the comprehension. Comprehension hamesha bahut important hota hai. Log generally sochte hain ki hum directly agar keywords ki help se decision making ke question solve kar lenge, then that's a very major mistake you people are doing, because here comprehension ka ek ek detail kahin na kahin aapko ek decision lene mein help karta hai aur koi ek option ko eliminate karne mein double help karta hai. So let's read this comprehension carefully. This says that Didi is selling the dosas in front of an upscale hospital. So we know that he is selling dosas. The second thing we know about Didi is that the prices of his dosa, he is actually keeping the plain dosa for rupees 25 and the masala dosa for rupees 40. That's important. Why? We will see ahead. His dosa stall is popular among the staff, hospital staff members who mostly hail from South India. So the staff members are the major clients of Didi and they are from South India. That's one of the reasons why they love to go to his stall and form his core client. Now they frequently visit their stall during the office hours as they find his dosas reasonably priced. So in the passage itself, it's given us the reason why people folk to that place. And though the hospital staff members can visit the upscale food court on the top floor of the hospital, they'd still prefer this stall for breakfast, lunch, and occasionally for evening snacks also. And his daily sale volume varies between 300 to 400 dosas, which mainly has a demand of masala dosa for 50 to 60%. So this data will be useful for eliminating few options and we'll see how we can use it. Question number 1 mein likha hai that one day Dilip, while walking through the hospital food court, sees a vacant spot. So he wonders if he can shift his stall to that spot. Which of the following information will dissuade him the most from shifting his stall to the food court? Dissuade yani disapprove karna, yani hame koi aisa point nikalna hai which will actually discourage DD from buying that vacant spot in the food court. So kyunki hame discourage karna hai, yani uska fayda usme nahi hona chahiye, correct? So we will go and check for the options now carefully. First option says, so we will first go to the options which are easy to eliminate, like going to option B. The food court has no other stall selling dosas. Now just think about it, that if you are unique at a place, you definitely have an advantage over others. So the option B is not a problem, rather a advantage. And when it is an advantage, it's surely not going to, you know, discourage DD from buying that vacant spot. So option B is not in our answer league. Similarly, option number C, the food court sees a daily footfall of about 5,000 people. Ab jab itne log aa rahe hain and uski daily ki sale 300-400 dosas ki thi, so this is also a point which is an advantage for DD and we don't want an advantage to discourage DD from buying that thing. So option B and C gone because of the reason that they are advantage. Similarly, if you check option D also, same reason ki wajah se hum option D ko bhi hata sakte hain, because all the restaurants in the food court except the fast food stalls sell North Indian meal.
अगर वो यूनिक होगा तो यूनिक होने की वजह से इट विल हैव अ एडवांटेज ओवर द अदर्स एंड हमें कोई एडवांटेज की जरूरत यहाँ नहीं है. मूविंग डाउन टू द रिमेनिंग टू ऑप्शंस व्हिच इज ए एंड ई. ए सेज दैट द फूड कोर्ट क्लोजेस बाय 10:30 PM दो हिज करंट स्टॉल इज ओपन टिल मिडनाइट. ये ऑप्शन इज नॉट समथिंग व्हिच विल यू नो डिस्करेज दिलीप फ्रॉम बाइंग दैट प्लेस, क्योंकि डायरेक्टली ये चीज हमारे पैसेज में मेंशन है कि लोग उसके स्टॉल में ब्रेकफास्ट के लिए आते हैं, लंच के लिए आते हैं एंड ओकेजनली इवनिंग स्नैक्स के लिए आते हैं. उसके बाद का कोई सीन यहाँ मेंशन नहीं है. तो चाहे दिलीप मिडनाइट तक ओपन रखे या ना रखे, डज नॉट रियली अफेक्ट हिज बिजनेस. सो दिस इज स्लाइटली आउट ऑफ स्कोप एंड दैट्स वाई दिस इज नॉट माई आंसर. We are left with one option, that is on inquiry he learned that the cheapest dish in the food court is ₹200. Well, that's something which will discourage DD, because DD ke jo do dosas hain, they are priced at ₹25 and ₹40, which is way too less than ₹200, jo ki us food court ka sabse sasta dish hai. So this will surely discourage DD from purchasing a spot over there in the food court. I hope you all got it and understood it. यहाँ ये समझना जरूरी है कि हमने ऑप्शंस को क्यों एलिमिनेट किया है. ये वीडियो का पर्पस ये चेक करना नहीं है कि आपके आंसर्स मेरे आंसर से मैच कर रहे हैं या नहीं. इस वीडियो का पर्पस है दैट यू लर्न हाउ आर यू एलिमिनेटिंग ऑप्शंस बेस्ड ऑन व्हाट ग्राउंड्स. नाउ कम्स द सेकेंड क्वेश्चन. दिलीप शिफ्ट्स हिज स्टॉल टू द हॉस्पिटल फूड कोर्ट. तो अब उसने शॉप अपनी शिफ्ट कर ली है बिना आपका डिसीजन लिए एंड ही प्राइजेज हिज प्लेन डोसा एट ₹40. यानी प्राइजेस बढ़ गए हैं, पहले 25 थे अब 40 हो गए हैं एंड 40 वाला मसाला डोसा 60 हो गया है. हाउएवर 2 months ऑन ही इज सर्विंग ओनली 150 डोसा पर डे, जो कि बहुत कम है कंपेयर टू हिज प्रीवियस सेल विच वॉज 300 to 400. हिज क्लाइंट इज मोस्टली द सेम हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स हु हैड बीन हिज कस्टमर्स बिफोर ही मूव टू द फूड कोर्ट. तो द कस्टमर्स आर द सेम कैटेगरी ओनली. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एक्शंस विल बेस्ट हेल्प दिलीप इन इंक्रीजिंग हिज सेल्स. तो अब मुझे दिलीप के लिए एक डिसीजन लेना है एंड आई हैव टू पुट माई सेल्फ इन द शूज ऑफ दिलीप एंड दिलीप को प्राइमरी रखते हुए एक ऐसा डिसीजन लेना है व्हिच विल इंक्रीज हिज सेल्स येट इन अ एथिकल वे. व्हाई अ एथिकल वे? बिकॉज जब हम यू विल सी दैट एक ही रीजन के हेल्प से मैं तीन ऑप्शन को यहाँ एलिमिनेट करूंगी. द फर्स्ट ऑप्शन इज रिड्यूसिंग द प्राइस बाय 20% फॉर दिस हॉस्पिटल स्टाफ एंड इंक्रीजिंग द प्राइस बाय 50%. पहली बात तो ये एथिकल नहीं है कि किसी एक कैटेगरी के लिए आप ज्यादा डिस्काउंट रखो एंड दूसरे के लिए प्लेन भी नहीं, सीधा उसके लिए प्राइजेस बढ़ा दो. तो ये तो पॉसिबल नहीं है. दूसरी चीज जो आपको यहाँ पे सोचना है वो ये है कि मेजर क्लाइंट तो हॉस्पिटल स्टाफ ही है. तो ये जो 50% बढ़ाकर फायदा करने की कोशिश कर रहा है डी, दैट विल नॉट हेल्प हिम रियली, बिकॉज उसके पास हॉस्पिटल स्टाफ को छोड़कर कोई और ज्यादा आता नहीं है. तो यहाँ से प्रॉफिट जीरो के बराबर होगा उसे. तो दिस मेक्स दिस ऑप्शन गो अवे. सिमिलरली इंट्रोड्यूसिंग अ साउथ इंडियन मील एक्सक्लूसिवली फॉर द हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स एट अ डिस्काउंटेड रेट विल फर्दर डिसुएड बाकी लोगों को. अभी तो क्या इसमें क्या लिखा हुआ है, इस पैराग्राफ में लिखा है कि पहले भी हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स आते थे, अभी भी हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स आ रहे हैं. तो वो तो ऑलरेडी आ ही रहे हैं, राइट? हमें उनके लिए कुछ स्पेशल और डिस्काउंट देने की क्या जरूरत है, जबकि हमें दूसरों को डिस्काउंट देना चाहिए ताकि हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर को छोड़ के बाकी विजिटर्स भी आए. बट अगर आप उन्हें ये चीजें नहीं अलाउ दे सकते तो ऑफ कोर्स इट्स नॉट अ फायदेमंद डील. गोइंग टू ऑप्शन सी, इंक्रीजिंग द प्राइसेस ऑफ ऑल द फूड आइटम्स बाय 50% एंड इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू सेजवान डोसा इज कम्प्लीटली अ नो नो, क्योंकि इससे क्लाइंट्स और दूर भागेंगे. क्योंकि अभी ही प्राइस बढ़ाने की वजह से हम देख रहे हैं कि इस फर्स्ट 2 months का जो डेटा दिया है जिसमें उसने ऑलरेडी प्राइजेस बढ़ा दिए हैं अपने दो मेजर बेस्ट सेलर्स के, तो इस वजह से फुटफॉल ऑलमोस्ट हाफ हो गया है, 300-400 से 150 हो गया है. तो अगर फर्दर प्राइजेस इंक्रीज कर दिए जाए तो ऑफकोर्स वो उसके लिए फ्रूटफुल नहीं होगा. गोइंग टू ऑप्शन डी, एडिंग मोर वेराइटीज ऑफ डोसा एट अ हायर प्राइस पॉइंट्स एंड रिड्यूसिंग द प्लेन एंड द मसाला डोसा टू 25 एंड 40 रेस्पेक्टिवली. वेल दिस साउंड सेंसिबल.
किसी भी बिजनेस में व्हेन यू आर हैविंग अ सेट ऑफ योर बेस्ट सेलर्स यू आर डेफिनेटली एडवाइज्ड नॉट टू फिजिट विद द प्राइजेस ऑफ द बेस्ट सेलर्स, क्योंकि बेस्ट सेलर्स एक ऐसी चीज होती है किसी भी कंपनी के लिए जो कि उन्हें एक न्यूट्रल पॉइंट पर लाकर रखती है. नो प्रॉफिट नो लॉस में ही सही वो चले, लेकिन उनकी गाड़ी चलेगी. एक्सपेरिमेंट दिलीप कर सकता है ऑन द वेराइटी ऑफ डोसास एट अ हायर प्राइस पॉइंट. यानी अब अगर किसी ने अपार्ट फ्रॉम द बेस्ट सेलर कोई दूसरा डोसा खाना चाहा एंड उसमें उसने एक्स्ट्रा प्राइस पे किया, देन दिलीप माइट इंक्रीज हिज सेल्स फ्रॉम दैट. दिस साउंड्स वेरी मच सेंसिबल टू मी, बट बिकॉज इट्स अ डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन आई कांट कम टू अ डिसीजन विदाउट रीडिंग ऑल द ऑप्शंस. सो आई विल क्विकली गो एंड रीड ऑप्शन ई ऑल्सो. इंट्रोड्यूसिंग अ नॉर्थ इंडियन मील इज अ कम्प्लीट नो नो, बिकॉज दिलीप का फोर्टे ही साउथ इंडियन मील है. फर्स्ट ऑफ ऑल डोसाज, सेकेंडली उसके सारे क्लाइंट्स हॉस्पिटल स्टाफ है विच आर मेजरली हेलिंग फ्रॉम साउथ इंडिया, दैट इज मेंशन्ड इन द पैसेज इटसेल्फ. तो इन सारे फैक्ट्स को ध्यान में रखते हुए नॉर्थ इंडियन मील इंट्रोड्यूस करना एंड डिस्काउंट देना विल नॉट बी अ प्रॉफिटेबल डील कंपेयर टू ऑप्शन डी, जहां पर मैं अपने नॉर्मल प्राइजेस मेंटेन कर रही हूँ ताकि मेरे नंबर ऑफ क्लाइंट्स बढ़े एंड एट द सेम टाइम दूसरे वेराइटीज में प्राइजेस इंक्रीज कर रही हूँ, ताकि जो एक्सपेरिमेंट करना चाहे वो एक्स्ट्रा पे करके मुझे प्रॉफिट दे सके. सो दैट मेक्स ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर टू. फाइनली मूविंग टू द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस सेट. दिस क्वेश्चन सेज ऑन द फर्स्ट एनिवर्सरी ऑफ हिज स्टॉल एट द फूड कोर्ट दिलीप रिव्यूज हिज कस्टमर बेस. ऑलमोस्ट ऑल हिज कस्टमर्स आर हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स, ऑल ऑलमोस्ट ऑल ओके. दो ही विशेस टू सर्व द जनरल विजिटर्स ऑफ द हॉस्पिटल दे अवॉइड हिज स्टॉल. एंड क्यों अवॉइड करते हैं ये रीजन भी मेंशन्ड है. ऑन इंक्वायरिंग ही डिस्कवर्स दैट द विजिटर्स जनरली अवॉइड द स्टॉल्स बिकॉज ऑफ द मेजरली फ्रीक्वेंटेड बाय द हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स, एंड उसकी वजह से उन्हें एक स्टाफ कैंटीन की फील आती है. दिस इज वियर्ड. दिलीप रियलाइजेस हिज बेस्ट एफर्ट्स हैव नॉट गिवन हिम एनी एक्स्ट्रा सेल्स एंड द विजिटर्स कैन पोटेंशियली इंक्रीज हिज रेवेन्यू बाय अ कंसिडरेबल अमाउंट. तो अब दिलीप का सारा अटेंशन किस पर है, हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स से हटाकर विजिटर्स पर है, क्योंकि वो उसे कुछ एक्स्ट्रा सेल्स दे सकते हैं. एंड विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शंस कैन बी बेस्ट हेल्प दिलीप इन डिस्करेजिंग द हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स फ्रॉम विजिटिंग हिज स्टॉल एंड इंक्रीजिंग हिज ओवरऑल रेवेन्यू. मतलब बहुत ही प्यार से दिलीप को क्या करना है, हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स को डिस्करेज करना है, कुछ ऐसा करना है जिससे हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स उसके सिटिंग एरिया में आए भी ना और उसका सेल्स भी इफेक्ट ना हो. सो इट्स अ वेरी नाइस क्वेश्चन टू बी सीन एक्चुअली. लेट्स रीड द ऑप्शंस एंड सी. यहाँ पर ऑप्शन एलिमिनेशन इज द बेस्ट वे यू कैन टेक. ऑप्शन ए सेज चार्ज द हॉस्पिटल मेंबर्स अ प्रीमियम. इससे क्या होगा, एक्स्ट्रा मनी चार्ज करने पर जो लोग आ रहे हैं हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स के वो भी आना बंद हो जाएंगे. सो दिस इज अ बैड ऑप्शन. ऑप्शन बी रिक्वेस्ट द हॉस्पिटल मैनेजमेंट टू प्रोहिबिट हॉस्पिटल स्टाफ फ्रॉम एंटरिंग द फूड कोर्ट इज अ वेरी एक्सट्रीम स्टेप टू टेक ओके. जो आप बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि वही उसी से आपका खाना पीना चल रहा है. जो आप अभी सोच रहे हो करने का कि विजिटर्स से पैसे आएंगे, वो सिर्फ एडिशनल सेल्स आएंगे. आपका ऑलमोस्ट ऑल कस्टमर बेस हॉस्पिटल स्टाफ ही है. तो दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. ऑप्शन सी इंट्रोड्यूस अ मैसिव डिस्काउंट ऑन द प्राइस फॉर द नेक्स्ट 2 months टू इंक्रीज द फुटफॉल. इंक्रीजिंग द फुटफॉल वुड इंक्रीज द फुटफॉल ऑफ द हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स एज वेल एज द विजिटर्स. एंड विजिटर्स को तो इसी बात से प्रॉब्लम है कि बहुत सारे हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स वहां रहते हैं. So this is not something which would discourage the hospital staff members for sure. So this is not going to be our answer. Option D, appeal to the hospital management to give a space in the staff room where an exclusive dosa counter can be set up. Setting up an additional dosa counter. Well, this still sounds sensible over the above three options. But three options ko to maine already kar diya hai eliminate. To main usse kyun karun, usse compare. Rather than that, I should compare option D with option E. Option D में sensible बात ये है कि हम एक अलग space दे दें उन लोगों को बैठ कर खाने के लिए. But इसमें एक additional point है which is setting up a additional dosa counter there, जिसमें दिलीप को पड़ जाएगा extra expenses. But when I go and check option E,
Providing a discount to those staff members who order on phone and deliver food in their staff room, this is a much sensible and rather the best way possible to take here. Why? Because इससे उसके hospital staff members में भी लोगों में भी कमी नहीं होगी. The number of people who are coming and having food at his stall would remain almost same. Rather, वो लोग जो discount लेना चाहते हैं can avoid sitting at that area and rather ordering on phone. इससे कुछ extra expenses भी ज़्यादा नहीं set होंगे apart from just the packing material. But setting up the entire new stall will be a very big thing to do. And इससे क्या होगा? Obviously, people would, you know, it would be discouraging them to come and sit and pay extra. Rather, they can order on phone and this will be delivered to their staff room and they would be getting an additional discount also. So it's a very clever way to get the things done and have your own revenue increased. And so the answer for the third question is option E. I hope you understood the reasons why I eliminated the other options and took option E as the answer. इसी तरह से I'll be coming up with more such videos in different types and all will be PYQs only. I'll also take up some non-PYQs which I have in my bucket, but that will be towards the end of the, you know, towards when you are closer to the examination. But if you found this video useful, you know what to do. You are supposed to like this video, share it with more and more people. And if you are new to this channel, then please do subscribe to the channel as well. I'll be up with more such videos. Till then, please take care of yourself. And thank you so much for watching this video.